नमस्कार दोस्तों, कैसे हो। मैं लकी ब्राह्मणिंग, आपका प्यारा आपका होस्ट लकी ब्राह्मणिंग चैनल में आपका स्वागत है। और आज के चैनल में जो हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं सोनीलिव की तरफ से मार्केट में नया आने वाला ब्लूटूथ ईयरफोन्स का, जो कि मार्केट में एकदम नया है। तो मैंने जल्दी से ग्रैब कर लिया है। मैं इसे अनबॉक्सिंग करूंगा, रिव्यू करूंगा, इसका साउंड टेस्ट करूंगा और आपको बताऊंगा कि ये प्रोडक्ट कैसा है, लेना चाहिए या नहीं, या फिर वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं। तो ये जानने के लिए पूरा देखिए इस वीडियो को। और उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पे नया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल। लाल कलर का सब्सक्राइब ऑप्शन फिर दबा दीजिएगा क्योंकि अच्छा लगता है। प्लीज लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को और सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरा चैनल। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो दोस्तों, ये रहा हमारा सोनीलिव का जो ब्लू हेडसेट है वायरलेस। इसका पैकेजिंग, रिटेल पैकेजिंग। तो ऊपर दिया गया है सोनीलिव का ब्रांडिंग, नीचे दिया लिखा गया योर्स बेस्ट चॉइस। नीचे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है वायरलेस हेडसेट SLBT30। कूल पैकेजिंग है ये। कोई सील नहीं है, तो उम्मीद करूंगा कंपनी से सील्ड कर देगा क्योंकि सील पैकेजिंग अच्छा रहता है। यहाँ पर देख लीजिएगा कुछ स्पेसिफिकेशन दिया गया है जो आप पॉज कर पढ़ सकते हैं। ये आप यहाँ पर लिखा गया है 5 आवर्स ऑफ प्लेबैक टाइम, कॉल रिसीव कर सकते हैं और अच्छी खासा बैटरी है ये। और कुछ दिया गया नहीं है, तो चलिए इसे एक बार हम खोल लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा टीन अलॉय से बना हुआ है। अच्छी क्वालिटी का पैकेजिंग है ये। एक लेदर की केस मिल जाता है, इसे हम साइड में रखते हैं। और ये क्या है, ये अच्छा, ये कोई ईयरबड्स, चार्जिंग केबल और एक मैनुअल, और कुछ नहीं दिया गया है। तो इसे एक बार हम साइड में रखते हैं। आते हैं हम इसकी तरफ। पहले तो मैं इसे खोल लेता हूँ और देखता हूँ अंदर क्या क्या दिया गया है। अच्छा, और कुछ नहीं दिया गया है। पहले आते हैं हम मैनुअल की तरफ। लिखा गया है सोनीलिव यूजर मैनुअल। अच्छी लंबा खासा एक मैनुअल है। यहाँ पर देख सकते हैं, ये है वो हेडसेट जो कि मैं दिखाने वाला हूँ अभी थोड़ी देर बाद। जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है। इसके पीछे कुछ नहीं है, तो ये ठीक है। पूरी तरह इंग्लिश से लिखा गया है, जो कि मेरे मुंह से आप पढ़ लेंगे तो अच्छा रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं, ये स्पेसिफिकेशन दिया गया है। स्पीकर यूनिट 13 mm का, ब्लूटूथ वर्जन 4.2, 110 mAh का बैटरी है ये। कंटिन्यूस वर्किंग टाइम 3 घंटे लिखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है 3 आवर्स। और यहाँ पर देख लीजिए, इसका डिफरेंस देख लीजिए, कंपनी ये क्या कर रहा है हमारे साथ। ये देख लीजिए, 3 आवर्स वर्किंग टाइम लिखा गया। और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर लिखा गया 5 आवर कंटिन्यूस प्ले। अब देख सकते हैं 5 आवर्स कंटिन्यूस प्ले। ये मुझे चेक करना पड़ेगा कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो आते हैं हम, इसे हम साइड में रखते हैं मैनुअल को, और आते हैं हम ईयरबड्स की तरफ। तो आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिख दिया गया है 2 छोटे छोटे ईयरबड्स और 2 लार्ज ईयरबड्स। इसका मतलब मीडियम ईयरबड्स उसके साथ अटैच्ड है। ईयरबड्स हार्ड है, सॉफ्ट नहीं है, लेकिन कंफर्टेबल लगता है मुझे। कंफर्टेबल होगा क्योंकि ये बहुत हार्ड है, सब भी बहुत हार्ड है। तो ठीक है, इसे हम साइड में रखते हैं और आते हैं हमारा जो केबल है उसके तरफ। चार्जिंग कॉर्ड, ये नॉर्मल यूएसबी चार्जिंग केबल है जो क्वालिटी में ठीक है। इसका देख सकते हैं, ये नॉर्मल से यूएसबी केबल है जो इसे हम साइड में रखते हैं। और आते हैं हम मेन प्रोडक्ट की तरफ। तो ये रहा हमारा मेन प्रोडक्ट, जहाँ लिखा है सोनीलिव। फर्स्ट लुक से मैं बता सकता हूँ कि इसका जो कैरी बैग है बहुत ही अच्छा है। और ये हमारा मेन प्रोडक्ट, जो कैरी बैग बहुत ही अच्छा है। इसे आप इसे लॉक कर सकते हैं और इसे कैरी कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी से बना हुआ है, आर्टिफिशियल लेदर का है ये। तो ये रहा हमारा टोटल सोनीलिव का जो हेडफोन है। देख सकते हैं, ये मैग्नेटिक है। ये देखिए, ये मैग्नेटिक है। ये देखिए मैग्नेटिक है, देखिए देख सकते हैं, ये मैग्नेटिक है। तो आते हैं इसे लुक्स की तरफ। पहले आता है हम राइट की तरफ। राइट में दिया गया है एक वॉल्यूम लो का बटन, वॉल्यूम अप का बटन, और यह है कॉल रिसीव ऑन एंड ऑफ के लिए। ठीक है, तो इसके जो केबल का क्वालिटी है और ठीक है, इसके प्राइस के हिसाब से ठीक है। ये बहुत ही अच्छा है, ये फ्लेक्सिबल है। देख सकते हैं, ये फ्लेक्सिबल है। इसके साथ साथ यहाँ पर लिखा गया है सोनीलिव का ब्रांडिंग। इसका ब्रांडिंग बहुत ही अच्छे से लिखा गया है, एकदम फिनिशिंग अच्छी है, क्वालिटी अच्छा है। और ये देखिए फ्रेंड्स, ये है राइट और ये है लेफ्ट। इसका जो फीचर्स दिया गया है बहुत ही अच्छा है। ये इस वजह से ये ज्यादा बिक जाएगा क्योंकि ये ईयर को कैप्चर कर लेता है। ठीक है, तो ये रहा पूरा इसका एक बार साउंड टेस्ट कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका साउंड कैसा है। तो फ्रेंड्स, साउंड करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ये पेयर कैसे होता है। ये पहले आप इसे प्रेस कर दीजिएगा, एक लाइट ब्लिंक होगा। तो ऐसे जब से ब्लिंक होता है तो आप यहाँ से ब्लूटूथ का ऑप्शन में जाइएगा, मोर सेटिंग्स, और ये देखिए इसका जो है अवेलेबल दिख रहा है। इसे मैं कर लेता हूं, उसके बाद टेस्ट करेंगे। ये देखिए आ गया। तो अभी मैं इसे SLBT30 मॉडल नंबर आ गया, पेयरिंग हो रहा है और ये पेयर्ड हो गया है। आप देख सकते हैं, ये पेयर्ड हो गया है।
ठीक है, तो अभी मैं इसका एक साउंड आपको सुना देता हूँ, ठीक है, उसके बाद आगे के वीडियो करेंगे। सुन सकते हैं इसका साउंड। देखिए मैं इसका साउंड पूरी तरह से बढ़ा देता हूँ, और इसका भी साउंड पूरा फुल दिया गया है। मैं दे रहा हूँ इसका साउंड फुल। देख सकते हैं ये कितना लाउड है, और ये पहनने में बहुत ही आसान है और बहुत कंफर्टेबल है। तो आशा करता हूँ ये ईयरफोन अच्छा है मार्केट में, और इसका वैल्यू है सिर्फ 700 रुपये। ठीक है, 700 रुपये ऑफलाइन में मिल जाएगा। अगर आपको अमेजन से परचेस करना है या फिर किसी भी स्टोर से, तो आपको ऑलवेज वैल्यू लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आपको 800 रुपये में मिल जाएगा, मेरे स्टोर से मिल जाएगा। आपको वीडियो अच्छा लगे, अगर अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड के साथ, और मैं पेज वैल्यू लिंक मैं डिस्क्रिप्शन के दे रहा हूँ, उससे जाकर खरीद लेना। अगर आपको खरीद लेना है तो उसके साथ साथ मैं और भी सारे ब्लूटूथ ईयरफोन्स का लिंक दे दूंगा, जो कि बजट सेगमेंट के होगा, 400-300 रुपए में होगा। वो बहुत ही अच्छा है, प्लेबैक टाइम भी बहुत अच्छा है। तो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। तो जब करिए, जय हिंद, वंदे मातरम, कीप स्माइलिंग।